वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो गाइस आज मैं बनाने जा रहा हूँ एक बहुत सी यमी टी टाइम स्नैक। तो ये यमी से टी टाइम स्नैक बनाने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत है और ये कैसे बनाए जाते हैं, तो लेट्स गेट स्टार्टेड। गाइस ये देखें, ऑयल हमारा गर्म हो चुका है और अब उसमें से ये देखें बुलबुले भी निकलना शुरू हो गए हैं और हमारे पापड़ इस तरफ पड़। ये देखें, ये हमने मुख्तलिफ रंगों के लिए और ये देखें ये स्लंटी पापड़ है और ये पता नहीं किस शेप के, अजीब से शेप के हैं। देखें, चलें अब घी ऑयल गर्म हो चुका है और अब हम लोग इसको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक डाल के चेक करते हैं कि अगर ये अच्छे से पक गया है तो समझो कि ऑयल गर्म हो चुका है। तो देखिए कितना बड़ा हो गया। तो अब हमें पता लग गया कि अच्छे से ऑयल गर्म हो चुका है और अब हम लोग इसमें आहिस्ता आहिस्ता करके सारे डालेंगे। सबसे पहले हम इसमें ये डालते हैं पहले। तो अब ये देखें बड़े हो गए हैं, छोटे छोटे से डालें तो देखें कितने बड़े हो गए हैं। देखें तो अब हमारे पापड़ बन चुके हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट में